मेरी बात सुनो, हाइपर ना होना। किस चीज में? हमने गाड़ी मार दी है। क्या कर दिया? तू सुन, घर वाली जो भी लिए नहीं 72 लाख रुपए की काले रंग की वो मार दी है। गाड़ी आपकी अच्छी खासी स्पीड में थी, समय लगी है। ये चेक करो जी, ये चेक करो, पूरा फेंडर अंदर दिख गया। अब आई डोंट नो ये पेंट होगा क्या होगा। बद्दा यार जाती वाली गल नवी गड्डी। यहाँ मेरी ये उंगली लगी है, विद इन अ सेकंड ये पूरा पोटा छिल गया और ये सारा खून हो गया। आजकल मेरे खिलाफ एक यजीदी फौज है और फौज भी ऐसी कि जिनके पास जनाबे हुर भी नहीं। हाय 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 वाह। आजो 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 जिंदाबाद। मेरा गैंग आ गया। ओए कपड़े किथे चल खाना खा। खाना खा पालक पालक क्या कर रहा है? वो बैठे ये यहाँ कैसे आया है? शैतान ही वो अंदर एसी चला के बैठा आई रील बनवाएगा, इंस्टाग्राम चलाएगा। तो बड़ा काम किया है। जी प्लीज बचा लो, प्लीज प्लीज बचा लो। माजी सिर्फ एक दफा बचा लो, नेक्स्ट टाइम ये गलती नहीं होगी। एक दफा ओए तुसी मेनू बचा लो बगैर तो ऐ दसना खाला ने क्या तेज तेज चला मुझे सुनांग चली है। खाला दोबारा गाड़ी नहीं देंगे, प्लीज बचा लो। एक दफा ओए अच्छा तुसी सब्र करो, तार पता ना बच्चों 7वीं का दिन बहुत सख्त वाला, 7वीं मुहर्रम है, बहुत सख्त दिन है। अल्लाह मौला पंडे पाक सब दी हिफाजत करे। रजबेली सुबह उंगली भी कट्टी, ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਗੱਡੀ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਗਲਤੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸੀ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਨੂੰ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਇੱਕ ਵੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਦੀ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਚੱਲ ਜਰਾ ਤੇਜ਼ ਗੱਡੀ ਚਲਾ। अल्लाह मौला पंजतबा सानू माफ कर दे। मौला पंजतबा सारे दी खैर, सारे खैर ना करो। सारी गलती अपने से ले लेनी कि आपने ठीक है भाई आपको कुछ नहीं कहेंगे ना। अब भाई आपको कुछ नहीं कहेंगे, हमें गाड़ी नहीं मिली दोबारा। कुछ नहीं कहना भाई बहुत अच्छा, अल्लाह मौला खैर करे। नहीं नहीं कुछ नहीं कहना, खैर लास्ट तो मैं आगे जाऊंगी, तुसी बच जाना। बच्चों मैंने भी लोग इसलिए शुरू किया, आपको पता आज 7 मुहर्रम है, बहुत सख्त तरीन दिन। आज मेरे मौला के बच्चों का पानी बंद कर दिया गया, पानी खत्म। 3 दिन के भूखे प्यासे मेरे मौला, 10वीं मुहर्रम का दिन, ये बहुत सख्त दिन है 3 के 3 मौला के। और ये मैंने इसलिए शुरू किया मैंने व्लॉग, क्योंकि अब ये जो बात जो हमने गाड़ी मारी है वो जब तक तो पहुंचानी है ना, क्योंकि उससे गाड़ी और लेंगे अब, और क्या करे। ऊपर से उसको सुबह सुबह चोट लगी, उसने वो टेबल उठाई, उसका कोई चीज फिरी, उसकी सारी उंगली चलेगी, इतना बुरा काट गया, इतना खून। मैंने कहा मौला ये जो खून निकले मेरे मौला के बच्चों के सदके में, ऐसे नहीं मेरे मालिक, सबकी हिफाजत कर मेरे मौला। अब उस तक बात पहुंचानी है, अब कोई समझ नहीं आ रही किस तरह बचाए, क्योंकि खुद बड़ा थका पड़ा, ऊपर से उसने वो चोट भी लगवा ली, उसका मूड भी पूरी खराब है। अब क्या करूं, देखते हैं, कोशिश करते हैं उस तक बात पहुंचाते हैं ताकि हमें गाड़ी और मिले, फिर हम लोग मजलिस से निकल सके ना। और सब बच्चे मेरे ज़हन में रखना कि ये जो दिन मेरे मौला के बहुत सख्त तरीन है, किसी किस्म की खुशी, किसी किस्म की वो कह के ये वो मेरा बच्चा, सारी जितनी कोशिश कर सको आप लोग कोशिश करो कि हम कोई खुशी, कोई ऐसा काम ना करें कि इससे मेरे मौला का दिल और दुखे, हमारे वक्त का इमाम हमसे राजी हो जाए। हम कुछ ऐसा ना करें कि मेरे मालिक को हमारी वजह से परेशानी हो। मौला सबको अपनी ज़ुबान में रखें, आप लोग सलामत रहे, सारे अपनी भी केयर करें, अपने इर्द गिर्द वालों की भी केयर करें। जा भाई ले जा भाई के पास ऊपर कैमरा, फिर देखते हैं क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम अजमाइन। सुना था कि मुहर्रम के दिन बहुत सख्त होते हैं, ऊपर से 7 मुहर्रम तो एक्स्ट्रा ही सख्त होता है। आज सूरज की तपिश जो है वो बता रही है कि आज 7 मुहर्रम है। और आज के दिन क्या हुआ था मेरा नहीं ख्याल किसी भी मोमिन को, किसी भी मुसलमान को बताने की मुझे ज़रूरत है, लेकिन चलो छोटे बच्चे मुझे देखते हैं उनके लिए मैं अवेयर कर देता हूँ कि 7 मुहर्रम वाले दिन 7 मुहर्रम वाले दिन पानी बच्चों के बंद कर दिए गए थे। 6 माह का बच्चा, छोटी बच्चियाँ, बीबियाँ, मौला, खैमों के अंदर पानी बंद कर दिया गया था 7 मुहर्रम वाले दिन। 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक पानी बंद रहे, शहादतें हुई, बस क़यामत बर्पा हुई थी करबला के मैदान में। बहुत सख्त दिन है। मैं कोई लंबी चौड़ी इसके ऊपर डिबेट नहीं करना चाहता। हाँ इतना बताना चाहता हूँ कि वाकई ही सख्त दिन है। सुबह उठा हूँ, मेहमान आए हुए थे, शावर लिया, शावर लेके ऊपर आया हूँ, उनको ऊपर बिठाया टीवी लाउंज में, उनको मिलने ऊपर आया हूँ। तो बस अल्लाह की कुछ करनी ऐसी है, मैंने दुनिया जहान की नेमतें, दुनिया जहान की चीज़ें जो है अपने घर पे ला के रखी हुई हैं, लेकिन यूज़ नहीं की ना, मतलब मुझे पता ही नहीं है क्या चीज़ कहाँ पर, बस पड़ी है, ठीक है ओके। अब वो ना राउंड एक सोफ़ा पड़ा हुआ है नीचे ना, मैं आपको दिखाता भी हूँ अभी। अब सारे जो गेस्ट हैं वो इस तरह एल सोफे पे बैठ गए, एल शेप का जो सोफ़ा है
उसमें बैठ के मैं अपने लिए वो जो राउंड सोफा था वो उठा के ऐसे करने लगा कि आप लोगों के पास बैठता हूँ। अब वो राउंड सोफे के इर्द गिर्द समझ लो कि ब्लेड लगा था, वो लोहे की तार थी लेकिन वो ब्लेड था भाई। मैंने उसको ऐसे उठाया, वो मेरे यहाँ पर लगाया ऐसे, ये पूरा ही उसने जो है ना वो ऐसे पोटा ही अलग कर दिया। 1 सेकंड लगा, समझ ही नहीं लगी। वो सारा फर्श खूनो खून भागा नीचे जाके, वहाँ से ऊपर से वो पट्टी रखवा के बंद करवाया, तो लेकिन खून कहाँ रुके। फिर जो सोसाइटी के अंदर क्लिनिक है वहाँ जाके पट्टी करवा के आया, इंजेक्शन लगाया। हूँ ऐना ऐ नहीं दर्द कर रहा है जिन्ना ऐसे इंजेक्शन लगा वो दर्द कर रहा है। यहाँ पर 2-3 स्नैप्स लगी हुई हैं, आप वो देख ले। सही है, तो पता लग रहा है कि बाकी 7 मुहर्रम है, बड़ा सख्त दिन है। चलते हैं नीचे जाके अम्मा से मिलते हैं, नाश्ता करते हैं। और अभी मेरा दिल, मैंने भी नाश्ता नहीं किया हुआ, टाइम हो रहा है 3 बज गए हैं। मेरा ना ये चक्कर डाटे आ रहे हैं, लेकिन एक तो मेरी ड्यूटी है 10 मुहर्रम तक, मैं छुट्टी नहीं कर सकता। दूसरा आप लोग भी वेट कर रहे होंगे, तो फिर आप लोगों को भी मैं डिसअपॉइंट नहीं कर सकता। 10 मुहर्रम के बाद आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, 1-2 दिन की छुट्टी लूंगा, प्रॉपर रेस्ट करूंगा। चलते हैं, नाश्ता करते हैं, अम्मा से मिलते हैं। उसके बाद आपको बताता हूँ कि आज का हमारा जो लंगर है, उसके बाद सबसे बड़ी बात ये कि आज जो हमारा लंगर है वो लंगरों का सरदार है, ठीक है। तो मेरा जाना वहाँ पर ज़रूरी है, वरना दिल तो बहुत कर रहा रेस्ट करूँ, लेकिन जाना पड़ेगा, काम है, करना पड़ेगा। आज चलते हैं, नाश्ता करते हैं, उसके बाद अगला सीन देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नो वन यार, ये क्या तरीका कार है यार, मेरा बाप वापडा में लगा हुआ है, एसी चल रहे हैं, बंदा बशर इधर कोई बैठा नहीं हुआ। हेलो मम्मा, पापा, काशी, क्या चक्कर है? लग रहा फ्रेश ही सारे गायब हुए हैं। ये देखो ना, ये भजन मेरे दिमाग की जो CID है ना, मेरे दिमाग की जो CCD है, वो कह रही है कि यहाँ पर अभी फ्रेश कोई मोब लगा रहा था, जिसने मेरे आने की आवाज सुनी और वो गायब हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लैपटॉप पे कोई व्लॉग एडिट कर रहा था, मेरे आने की आवाज से वो भी गायब हुआ है। काशिफ ने नाश्ता रखा है, ठीक है, नाश्ता रख के वो भी गायब हो गया। उसके अलावा कोई बैठा सामने जूस पी रहा था, एक्स्ट्रा ग्लास उसका पड़ा हुआ है, ठीक है। इसका मतलब कि सारे ही घर पे थे। ये मुझे मेरी आवाज सुन के ना, कि मैं छलांग मारी है, जो मैंने छलांग मारी है, ये मेरी आवाज सुन के गायब हुए हैं। कोई बात नहीं, नाश्ता करते हैं, आ जाएंगे, हमसे बच के जाएंगे कहाँ। अल्लाह की कसम बड़ी दर्द हो रही है यार। अम्मा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे से बाइट भी पूरी पकड़ी नहीं जा रही यार। आए की कर रहे हैं, पागल हैं? कैसे आप ठीक हैं? मम्मा की तरह। ये अस्सलाम वालेकुम। क्या करते फिर रहे हो? आप नाश्ता करने जा, क्यों बिना वजह से जा रहे हो? व्हाट? नाश्ता कर लो आप जनी, तो मैं नाश्ते कर रहा हूँ, मैं सब कुश्ती लड़ रहा हूँ, नाश्ते कर रहा हूँ। कर लो फिर। क्या हुआ? नाश्ता करें फिर बात करते हैं बैठ के। कहाँ की गल करनी, सवेरे अगे मेरी उंगल कट्टी गई है, मेरा दिमाग ना खराब करो की गल है। खैर बताओ, नहीं नाश्ता करें, नाश्ता कराओ। तेन किया नहीं सुना सी, बताना कि नहीं बताना, मैं निकल जाए, मैं लेट हो रहा हूँ ऑलरेडी। क्या हुआ? शेक हजम नहीं होगा, पहले पी ले। चलो जो नवा काम हो गया। आजा दोस्तों, शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, नाश्ता कर लिया। अच्छा जी, ओए होए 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 होए, कट मेरी उंगली गई है और शोल्डर में इतनी दर्द हो रही है क्योंकि डॉक्टर साहब ने, सोसाइटी का जो डॉक्टर है, उसने पेन किलर और टेटनस दोनों मिक्स करके लगा लिए। अब ये ब्लेड के लगने पे टेटनस क्यों लगाया, मेरी समझ से बाहर। नाश्ता मैंने अब किया, खाली पेट मैंने 2 इंजेक्शन लगवा लिए हैं। आप लोग बताओ अब क्या प्रॉब्लम है? मेरा जो है ना वो अब दिमाग में टिकटिकी लग गई है, क्या परेशानी है? खैर है, कोई नया चांद चढ़ा है। आई नो के 7 मुहर्रम है, सख्त दिन होता है, लेकिन मैंने उंगली कटवा ली है, मेरा ख्याल है काफी है। अब और क्या है? पहले दबा देते हैं आपको, थोड़ा सा ना रेस्ट कर लें आप अपना। रेस्ट कर ले, तू पागल तो नहीं है? 3:15 साढ़े 3 में जाना, काम करना है, आप मेरी बात, लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं, देखिए मेरी रेडी है। आप मेरी बात सुनो, आप हाइपर ना होना। किस चीज में? आप परेशान हो, अल्लाह मौला खैर करेगा। किस चीज में? हमने गाड़ी मार दी है। क्या कर दिया है? वो गाड़ी बाकी थोड़ी सी। कौन सी गाड़ी बच गई है? टुसोन में। सोन। तू सुन, घर वाली जो भी लिए नहीं, 72 लाख रुपए की, काले रंग की, वो मार दी है। कहाँ मार दिया? मौला मैं के आपको गए बताता हूँ, हैं? मौला के गए थे, बता बेटे। मजलिस पे गए थे, मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने कहा कि हम ना फुल ड्रैग रेस वाला सीन करते हैं। मैं ऐसे लेके गया, मैंने उसको ऐसे कट मारा, लेकिन ऐसे कुछ होता, हम लेट हो गए थे। मैंने कहा बेटे जल्दी कर, फटाफट पहुंच जाए, मजा शुरू ना हो जाए। स्किल इन्होंने कहा दिखा, फिर मैंने इनको अपनी स्किल दिखाई। ऐसे गया, मैंने ऐसे मारी, सामने से गाड़ी आ गई, उसको भी बची मुझे। गुजर बुला बारो, किसको? गुजर बुला बारो, तेन मैं स्किल बहाना हूँ, सबर कर। अच्छा फिर लेट हो रहे थे तो
दरवाजा साइड से लग गया, तो क्या लग गया? दरवाजा लग गया उसको। बम्पर नहीं मारा? बम्पर काउंट नहीं होते, कल गाड़ी सेल करनी होती, क्या मार दिया? दरवाजा मार दिया? और क्या मारा? दरवाजा हमारा फेंडर लगा, तो फेंडर भी मार दिया? पता नहीं दरवाजा ही ਐਨੂੰ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਸਕਿੱਲ ਦਿਖਾ, ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਸਕਿੱਲ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ क्या? ਐਵੇਂ ਹੀ ਦਿਖਾ ਅਸੀਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਫੜੀ ਜਾ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਸਾ ਸਕਿੱਲ उतरा ਹੈ। सदका उतरा। नहीं नहीं बात का आप उधार के पागल हो। सदका उतरा है? नहीं क्या? अभी मेरी बात सुनो, फ्रंट पे कौन बैठा हुआ था? गाड़ी कौन चला रहा? तू गाड़ी चला रहा था और साथ बैठा कौन था? काशी था। काशिफ नहीं बैठा था, बाबा बैठे थे। काशिफ बाबा आगे थे, मैं और काशी। बाबा के पापा जी, पापा किधर हैं? कपड़े चेंज कर रहे हैं, फिर मजलिस में जा रहे हैं उसी गाड़ी। आप लोग कितने बजे गए थे मजलिस पे? रात के टाइम ना? 7:30 पौने 8 हो गए। इधर आओ जरा, आप आगे बैठे टिकटॉक देख रहे हो हैं? की कर रहे हो? अंदर वैसे चलेगा सा। मेरी गल सुनो, कल जो गड्डी वजी है वकूआ क्यों होया? जरा पूरी गल दसो। सलमान साहब गड्डी चला रहे सन, किस तरह वजा, की होया, की हिसाब था? पूरी गल मते ना दो उसको, मते ना दो उनको, बताओ। सलमान गाड़ी चला रहा था। सलमान ना पहले एक लैन पे था। हैं? सलमान पहले उरली लैन पे सी। उरली लैन तो ਇਹਨੇ जल्दी की थी निकलन दी, इसलिए ਇਹ निकलिया, उन्हें उधरों एक्सीलेटर देता है, ठा करते हुए ठोक दिया। आप आगे बैठे हुए थे? मैं आगे बैठा। आपको लगी तो नहीं? नहीं, झटका भी नहीं लगा? सारे ठीक है। कुछ नहीं। पक्की बात? जाने के चक्कर में जप्पी पादर अल्लाह यार अल्लाह। गाड़ी कहाँ पर? अब बाहर गिरा। जान सबकी खैर है, इसे चोट तो नहीं लगी, गोडा गुडा भी नहीं बजा, सब परफेक्ट है। चलो तुम सारे ठीक हो, बाकी सब खैर है। गड्डी ना नाल ले चलो शोरूम, असि शोरूम में जाना, ठीक है? चलते हैं जी। जो नुकसान हो गया, 7 मुहर्रम से बहुत ही डाटा पै गया कि अल्लाह खैर करे, हुण कितना का टाइम रह गया, मुक जावे फटाफट 7 मुहर्रम, कोई और नुकसान ना होवे। बाहर चलते हैं, आपको गाड़ी दिखाता हूँ, जाके दिखाता हूँ क्या नुकसान हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ये सबसे बड़ी बात है। तू थोड़ा इंसान का बच्चा बन, समझ के विंड डीजल का बच्चा ना बन, समझ लगी हूँ। आओ यार, आ जाओ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। गाड़ी भी देख लेते हैं। गाड़ी का जो एक्सीडेंट होना था वो तो हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सबकी जान सेफ है, ये सबसे बड़ी बात है। गाड़ी का क्या है, करवा लेंगे सही। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि सुबह सुबह मेरा खून किस फर्नीचर ने, किस सोफे ने मेरा खून बहाया। और अल्लाह की कसम, खुदा रसूल की कसम, मैंने फर्स्ट टाइम आज इस सोफे में बैठ के देखा। मतलब मैंने इसको उठाया, यहाँ पर सारे मेहमान बैठे हुए थे, ठीक है, मैंने कहा जी मैं यहाँ आ जाता हूँ, और मैंने ऐसे ही सोफा उठाया, ऐसे, ये देख रहे हो, ये अब करीब आ। अब यहाँ पर भाईजान ब्लेड लगे हुए, ब्लेड यहाँ मेरी ये उंगली लगी है, विद इन अ सेकंड ये पूरा पोटा छिल गया और ये सारा खून हो गया। मेहमान मेरे डर गए, अरे सानू खून की स्पीड पे आने लग गया। मैं क्या 2 मिनट बैठे मैं आया, नीचे गया, सीढ़ियां उतरते मेरे जो है ना वो सर पूरा घूम गया। सलमान का अल्लाह भला करे, सलमान ने गाड़ी स्टार्ट की, दस्ती लेके गया, पट्टी पुट्टी करा के लाया। डॉक्टर साहब कहते थे स्टिचेस लगने दो, मैं कहना स्टिचेस वाला दिन 2 दिन बाद आ रहा है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ही ला के ला लांगे, फिर ला लेंगे। चलते नीचे, आपको दिखाता हूँ गाड़ी का क्या नुकसान हुआ। चलो सलमान साहब कम से कम जो है ना वो आपने चंगा भला तगड़ा नुकसान किया। और उसके अलावा मैं आपको एक बात बता दूं कि ये गाड़ी आपने स्लो स्पीड में नहीं मारी, गाड़ी आपकी अच्छी खासी स्पीड में थी, समझ लगी है? ये चेक करो जी, ये चेक करो, पूरा फेंडर अंदर दिख गया। अब आई डोंट नो ये पेंट होगा क्या होगा, ड्राइडेंट निकलेगा, मुझे इसी का नहीं पता, ये आपको शोरूम लेके जानी पड़ेगी। अच्छा कोई और भी चीज है कि बस यही है? ये निशान पड़े हैं। निशान निशून कितना तुम आराम ना कहते हो, निशान निशून एक चीज और दिखाऊं, दरवाजा नहीं खुलता बद्दा यार, जाती वाली गल नवी गड्डी है, खुदा दी कसम खुल क्यों नहीं रहा? अच्छा हाँ, ओए मेरी गलती नहीं है। ओके ये देखो भजन, ये कैसे लगी, कैसे है जी, पूरी बताओ डिटेल। लेफ्ट की तरफ मैंने मुड़ना था तो सामने से भी गाड़ी आ रही थी। ओके। मैंने जरा था कि हम लेट हो रहे थे, तो मैंने ना इस वाली गाड़ी को ओवरटेक करके आगे करनी पड़ी। वही ना, विंड डीजल का बच्चा बना, तू भूल गया कि तेरा बाप का नाम रिजवान है, तू विंड डीजल बना, ऐसा ही है, विंड डीजल बना। फिर उसने भी दूसरी गाड़ी कौन सी थी? दूसरी गाड़ी थी, मैं कहते कल्टस थी, वो भी विंड डीजल था। कल्टस तो नहीं मार खाती है ब्रो, आर यू सीरियस? वही ना, बड़ी गाड़ी होती फिर मसला नहीं था। तू कल्टस में नहीं मार खा के आया? भजन पूरा फेंडर अंदर हो गया है, दरवाजा अब खुल नहीं रहा। एक काम करो, बहुत नुकसान किया। उसका नुकसान तो बनता ही बनता था। अभी तुम्हें काम करो, तुम ये गाड़ी मेरे पीछे लगाओ, शोरूम लेके चलो, मम्मा ने जाना मजलिस पे, शोरूम से गाड़ी तुम्हें और देता हूँ, ये आपको अब कल तक जो है ना वो ठीक होकर मिलेगी, ठीक है? बाकी ये आपको एक वो समझ लो नसीहत है, बाबा सामने बैठे हुए थे, माँ पीछे बैठी हुई थी, अगर किसी को कोई चीज चोट लग जाती फिर तुम गए थे, गाड़ी की तो चलो खैर है, फिर तुम गए थे, नेक्स्ट टाइम ख्याल करो, आराम से चलाया करो। चलो जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, निकलिए। आ गया जी, आ गया, ये लो जी।
आता कोई समझ नहीं आती केड़ी चीज है सदका कटा तू सट्टा तो बच्चे ने बुरे बच्चे तो बुरी घड़ी तो बच्चे ने जरूरी फिर से सट लवा ली भेज रहा हूँ गाड़ी, ठीक है, गाड़ी भेज रहा हूँ, रेडी हो जाओ आप लोग। चल बट्टा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद वज्जल फजाहुम अजमाइन। अच्छा जी, व्लॉग का इंट्रो तो हम नहीं कर रहे, लेकिन ये तो पूछ सकता हूँ ना कि उम्मीद है आप सब खैर वाफिस से होंगे, तबीयत सेहत ठीक होगी। मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे अंकल, मेरे आंटियां, मेरे भांजे, मेरे भतीजे सब खैरियत से होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखा करें। आपके रजब को अपनी रजब फैमिली बहुत अजीज है, खुश रहे, बात रहे, जहाँ रहे, अपने माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ, बेगम बच्चों के साथ, यारों दोस्तों के साथ। मेरा मालिक आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे और उसको हंडाना वसाना भी नसीब करे। भाई साहब, I'm not good, I'm not good, I'm not good, I'm not feeling well, I swear to God, मैं अच्छा फील नहीं कर रहा। मुझे बड़े डाढ़े चक्कर आ रहे हैं और उसके अलावा मेरी नींद सिर्फ 3 घंटे पूरी हुई है। सारी रात नींद आई ही नहीं, क्योंकि मैंने अपने साथ ज्यादती खुद की है। एक्सरसाइज नहीं होती मुझसे ना, मुझसे अब गेम नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि मैं 11, 12, 13 घंटे स्ट्रेट अवे चल के दिमाग को चला के व्लॉग कंप्लीट करता हूँ। उसके बाद जिम जाता हूँ तो मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं होती, लेकिन मुझे होता है कि मैंने करनी है, होती नहीं है, लेकिन मुझे पता तो मैंने करनी है। फिर मैं क्या करता हूँ, मैं साइकोटिक पीता हूँ। एंड व्हाट इज साइकोटिक? साइकोटिक इज अ प्री वर्कआउट जो कि बहुत ही हाई पोटेंशियल डोज के साथ बना होता है, ठीक है। कैफीन होती है और भी उसके अंदर इंग्रेडिएंट होते हैं, मतलब हलाल चीजें होती है, हराम चीज कोई नहीं होती, ठीक है। साइकोटिक हाई पोटेंशियल जो है ना, वो एक डोज होता है जो आपको अवेक रखता है, आपको एक्सरसाइज करने में मजबूर करता है। उसका 1.5 स्कूप पी के मैंने गेम तो कर ली, लेकिन उसके बाद आगे रात को मैंने टिकटॉक लाइव, टिकटॉक स्क्रोलिंग सुबह 7 बजे तक किया, नींद नहीं आई, डेला मेरे ऐसे खुला रहा साइकोटिक पीने के बाद। अब समझ नहीं आ रही, साइकोटिक ना पीऊं तो गेम कैसे करूं, साइकोटिक पी लूं तो सोऊं कैसे? बहुत मुश्किल हुई है या मेरे मौला, बहुत मुश्किल है। एनीवेज, वापस आते हैं पॉइंट पे, और पॉइंट ये है कि 20 से 25 लाख बंदा इंतजार कर रहा है रजब फैमिली के व्लॉग का कि आज 7वां मुहर्रम है, आज लंगर क्या होगा और आज लोकेशन क्या होगी। तो उनको निराश नहीं कर सकते, जबकि मेरी इस टाइम कंडीशन खुदा की कसम व्लॉग करने वाली नहीं है। मेरा दिमाग टुस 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 कर रहा है, यहाँ पे घंटियां बज रही हैं, गर्मी लग रही है, दिल कर रहा है बस सो जाऊं, जूस पीऊं, एसी चलाऊं, ऐसे आंखें खोलूं और सो जाऊं। एक तो नींद पूरी करूं, ऊपर से मुझे, यार मैं झूठ नहीं बोल रहा, खुदा की कसम बड़ा ब्लड निकला है माशाल्लाह। खाते पीते घर से ऐसे तुर्र तुर्र ब्लड निकला है। 5 मिनट हार्डली मुझे लगे हैं हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचते, तब तक भरमार हो गई थी पूरी खून की। तो अब ये 2-3 दिन डाइट शाइट सही रखूंगा तो फिर ठीक हो जाऊंगा। लेकिन अब द पॉइंट इज के व्लॉग तो करना है भाईजान, 7वां मुहर्रम है, सख्त दिन है। अभी यहाँ पर ना बड़े कमेंट्स इस तरह के आएंगे कि हाँ फलाने की बद्दुआ, फलाने की बद्दुआ। बेटा ये बद्दुआ नहीं होती, ये जान का सदका होता है। आपको अल्लाह की जात किसी बड़े जो है ना, बड़े नुकसान से, गुजर साहब, बड़े नुकसान से मेरे मालिक ने मुझे बचाया। ये छोटी मोटी चोटें जो है ना वो कुछ नहीं कहती, खैर है। और वैसे भी 7 मुहर्रम है, कोई ना कोई नुकसान या कोई ना कोई सख्त चीज तो होनी थी। एनीवेज, हर चीज बताऊंगा, लेकिन पहले अपने बॉयज को पिक कर लूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आज आपको मैं एक बंदे से मिलवाऊंगा जो आपको 8-9 दिन के बाद मिल रहा है, ठीक है। हमारे नाम पे फेम लिया, सारा मेरा माल दौलत हर चीज खा गया और अब वो मैं मुंह नहीं लगाता। आज मैं आपको उससे भी मिलवाऊंगा, ठीक है। और उसके बाद फिर बताऊंगा कि लंगर क्या है, लोकेशन क्या है और किस लंगर को हम बादशाह ऑफ ऑल लंगर्स कहते हैं। हर चीज दिखाता हूँ, हर चीज बताता हूँ। आज कुछ चेंज है, पहले 6 दिनों से आज कुछ चेंज है। अपने बॉयज को पिक कर ले, फिर मिलते हैं आपको। बिस्मिल्लाह, चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ओ माय गॉड, माय फ्रेंड, हाउ आर यू? वेलकम बैक टू लाहौर, हाउ आर यू? कब स्टार्ट कर रहे हो शूट? बस आप मुहर्रम से फारिग हो, फिर इंशाल्लाह 15-20 मुहर्रम के बाद इंशाल्लाह कर। रबी, हाउ आर यू? यू गुड? शादी भाई जी, आज कैप पहनी है, मतलब आज ये बाल नहीं है। ओए राम नाल है। ओए ये क्या हुआ? ये भाईजान मैंने अपने सोफों के ऊपर जो है ना तलवारें लगाई हुई हैं, ठीक है। वो फिर गई है, सोफे का प्लेट फिर गया। ओए वो मैंने स्नैप में वो देखा, इतना खून था निकला। इतना खून निकला है, मौला का लंगर खाता है तो खून है ऐसी, वरना पानी निकलना था इंद्र बस। क्या हाल है भाई? जाके भी खून जाए फिर से आ जाएगा ना। क्या मतलब? जो आज लंगर है हमारा, इसको पता ना आज लंगर का, इसको आज लंगर का पता है। फेवरेट है। अच्छा मैंने 12 बजे फोन करता पिया, यार तुम कहाँ रह गए हो? मैंने कहा भाई 12 बजे हैं। ओ तुम आओ, आज लंगर बड़ा मजेदार है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ठीक हो? तबीयत ठीक है? आपकी खलियां कैसी हैं? अब रात को बताते मैं शहरी को भेजता, आपको मालिश मुलिश करता, आप फ्रेश होते। आप तो ਤੁਸੀਂ ਕਰਵਾ ਲਈ ਸੀ। हाँ जरूरी सी ना भाई, तुम ही आई जरूरी करवा लेंदा। ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਾ ਸੀ, ਉੱਠਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਾ ਸੀ। अच्छा सौ ਹੀ ਨਾ ਸੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। अच्छा चेहरे पे तेरे ग्लो ही अलग आज है, नींद पूरी की है ना तूने? ਹਾਂਜੀ नहीं क्या हुआ, कैसा था तुझे? आइडिया कोई क्या हुआ था? ਵੈਸੇ ਜਿਸਮ ਥੱਕਿਆ ਟੁੱਟਿਆ ਯਾਰ। क्या करके क्या किया था? ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਕੀਤਾ ਸੀ। नहीं, हमने चल फिर कोई काम शाम भी किया था, तूने क्या किया था? एक में शहरी ने क्या किया था?
सिलेबस हमने वो थोड़ी सी वॉक की थी वहाँ पे अपना इबिया पार्क के लिए। और बेटा मैं 15 साल तो ठोकर तो पैदल जाना, मैनू वो फर्क नहीं पिया। वैसी किस अच्छा वो 15 साल पहले वाली थकावट कल हुई थी? नहीं, वैसी किस टाइम तबीयत मैं खराब कहा शायद 15 साल वाली ਜਿਹੜੀ ਵਾਲੀ ਥਕਾਵਟ ਸੀ ਉਹ ਪਰਸੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। 2 साल ਜਦੋਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਇਹ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮਿਲੇ ਤੈਨੂੰ? जी। मतलब कि यार अपना लंगर दे रहे हैं। सही सही। हैदर किधर है? वेयर इज हैदर? वो शोरूम ही आ रहा था। चला गया शोरूम? चलो आओ चलिए आ जाओ, लेट हो रहे हैं। अच्छा जी टाइम बहुत हो गया, लेट होने से पहले पहले पहुंचते शोरूम। हैदर जो है वो डायरेक्ट शोरूम ही गया अपनी गाड़ी पे, क्योंकि उसने फिर वहां से सीधा अपनी मजलिस पे जाना है। अब आखिरी दिन आ गए हैं, 7, 8, 9, 10, 3-4 दिन रह गए हैं, तो जरा ड्यूटियां मजीद बढ़ गई हैं। तो रैपिडली दस्ती काम करते हैं। चुटकी भी बाज रही, या अल्लाह पाक दर्द हो रही है मौला, छेती कर यार छेती कर। बिस्मिल्लाह खोल लो भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वजल फजहहुम अजमाइन। अच्छा जी मैं आपको बता दूं कि जो गाड़ी ठुकी है मम्मा वाली गाड़ी, वो सलमान लेके शोरूम पहुंच गया। जैसे ही मैं शोरूम पहुंचूंगा वो गाड़ी हम अली भाई को दे देंगे, थोड़ी सी उनसे डांट खाएंगे। गाड़ी ठुकती है जब गाड़ी ठुकती है तब अली जो है ना वो बड़ा डिसहार्ट होता है बेचारा, उसका ना दिल वाबस्ता है गाड़ियों के साथ, ठीक है। और सलमान को जो है कोई और गाड़ी दे देंगे ताकि अम्मा बाबा सब जो है वो मजलिस पे जा सके। अभी आज है 7 मुहर्रम, मैंने आपको बता दिया कि हैदर और मूसा डायरेक्ट शोरूम आ रहे हैं अपनी अपनी गाड़ियों पे। डोगर साहब 7 मुहर्रम के हवाले से कोई बात बच्चों तक जो बताना चाहें, जिनको अभी नॉलेज हमने देना है अपने व्लॉग्स के थ्रू, एंटरटेनमेंट अगर देते हैं तो नॉलेज भी देना हमारा ही काम है। डोगर साहब बिस्मिल्लाह। 7 मुहर्रम 7 मुहर्रम को सबको पता है कि शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम की मेहंदी थी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले हसन मुहम्मद। मुतबा अलैहिस्सलाम के वो बेटे हैं, ठीक है। और इनको इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने पाला था। और ये जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम के शिगिरत भी थे। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम और शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम दोनों चचाजाद भाई थे आपस में। तो 7 मुहर्रम में जो है ना शहजादा कासिम की मेहंदी होती है, पूरी दुनिया को पता है। आप अक्सर वो सीता भी सुनते हैं, शहजादा कासिम का बट साहब को भी पता है, कासिम दा सेरा, वो उसी शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम की निस्बत से जो आपको वालियों पे सुनते हैं ना, जब तक सीना भी आती होती हैं बन के यासीन हाँ जी कासिम दा सेरा, वो यही शहजादा कासिम है। और शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम की जो मेहंदी थी, तो उस दिन शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम करबला में शहीद हुए थे। और शहजादे की जो मेहंदी थी वो पामाल हुई थी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जगह जगह से शहजादा कासिम को चुना। एक जगह पे सरकार की लाश ढोनी थी, जगह जगह से कासिम के टुकड़े टुकड़े जो है वो मौला के उठाए थे जी करबला के मैदान से, ठीक है। और उसके साथ साथ जैसे मैंने आपको सुबह बताया कि आज के दिन जो है वो खैमों में पानी बंद कर दिया गया था, पानी देना ही बंद कर दिया गया था। आज 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक पानी का एक कतरा भी नहीं था मिला, ठीक है। एनीवेज पहुंचते हैं शोरूम पहुंच के आपको लंगर दिखाते हैं। आज हमारी जो लोकेशन है वो शोरूम है। लंगर क्या है मैं आपको वहाँ पहुंच के दिखाता हूँ, ठीक है। बिठा के आज हमें खिलाना, आज बांटने वाला काम नहीं है, आज बिठा के खिलाएंगे। पहुंच के मिलते हैं आपको। अच्छा जी तो हम पहुंच चुके हैं शोरूम। जिस बंदे की मैंने रास्ते में तारीफ की थी वो भी सामने से आ गया। अस्सलाम वालेकुम। हाँ मैंने तारीफ की, मैंने बताया, मैं कहा सारे जहान का मेरा धन दौलत लूट के खा गया, फेम मेरे नाम से ले लिया। आज 8 दिन हो गए मुझे मिला नहीं, कहता मेरे शोरूम पर लंगर नहीं लगाना, मैं शिया सुनने के तफरके में नहीं पड़ना चाहता। आपके रास्ते हम सारे एक ही हैं, कोई सिया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये आंटी की गाड़ी क्यों आई हुई है? आंटी की गाड़ी किसी वजह से आई है, डॉक्टर साहब के पास आई है। हाँ? इधर आओ ना, आगे आओ, थोड़ा सा आगे आओ, अब उस तरफ जाओ। ये इसकी बगलें क्यों खुल गई हैं? इस क्या खुल रही है? बगलें क्यों खुल गई हैं इसकी? क्या किया इसके साथ? दी आर्टिस्ट क्या किया इसको? भाई देखिए रात को मामबार से आ रहे थे मम्मा बाबा ये और काशिफ, तो ऑल्टो में कि कल्टस में ठुका बैरिया के अंदर ही, उसने सारी अंदर ही कर दी है। टोटल जेन्युइन गाड़ी थी। टोटल जेन्युइन गाड़ी, अब क्या कर सकते हैं भाई। मेरा ख्याल है ड्राई डेंट ही निकलेगा, कोई इतना खास वो नहीं है। ड्राई डेंट नहीं निकलेगा, कोई मेरे पास जादूगर नहीं है उसका ड्राई डेंट निकाल देगा। ये पेंट होगी, ये समझ लो 4-5 लाख में। व्लॉग में तो कह दो एटलीस्ट ड्राई डेंट निकलेगा। ड्राई डेंट निकलेगा, बिल्कुल जेन्युइन गाड़ी है हमारी, इसको कुछ भी नहीं होगा। भाईजान आप देख लें 8 दिन हो गए हैं, मैं बिजी था तो आपने भी मुंह नहीं लगाया, फिर आप कहते हो कि हाँ भाई मैंने आपको यूज नहीं किया, आपने फेम लिया मेरे नाम से और आप बदल गए हो। मैं कोई नहीं बदला, आप बदल गए हो। आपके पीछे था 24 घंटे, आपका मैंने ख्याल पर किया, वो उंगली पे की किया आपने। ये मेरे सोफों के ऊपर जो है ना ब्लेड लगा हुआ, मुझे आज पता लगा। बस जाहिर है जितना पुराना घर हो गया वो घड़ी तो प्यारी है यार माशाल्लाह, गुड यार, इसमें तो नजर ही नहीं जा रही। अच्छा मेरी बात सुने, फिलहाल को गाड़ी दे देना, कोई बात नहीं, घर वाले हैं, कोई गाड़ी देना नहीं, जाना मजलिस पे यार, छोटी मोटी को भी दे दो खैर। क्रूजर दे दे तू सलमान को, फिर ठीक है, वही जेन्युइन रह गया इधर, अब वो दे दे तू। हाँ ये दे दो, अच्छा नंबर लगा भाई, दे दो उसको खैर, दे दो। ए अद्दू भाई रेज निकाल दो इसको एक। नहीं मान दे, कोई बड़ी गाड़ी
हैं माँ जी ने गिला करना फिर बड़ी गाड़ी मैं तुम्हें चेक कर रहा था, तू गंदा सही रहे मेरी माँ। गाड़ी ले जाओ, वाजिद भाई गाड़ी दे दो। अच्छा मेरी बात सुने, लंगर सारा रेडी है? अच्छा जी, अली भाई के वर्ड से कि डे 1 से लेके डे 10 तक, पहली मुहर्रम से लेके 10 मुहर्रम तक मैं कहता हूँ लंगर यहीं पे लगाओ, अपने पास बथेरी जगह है। मैंने कहा यार पता क्या बात है, मेरा वो एक शुरू से ही बना हुआ कि मैं अलग अलग जो है ना वो जगहों पर जाकर करता हूँ, तो प्लीज मुझे कर लेने दो। इसलिए हमारा 7 मुहर्रम डन हुआ था कि 7 मुहर्रम को हम अपने शोरूम पे बिठा खाना खिलाएंगे। इसलिए अली भाई ने हर चीज़ अरेंज करके रखी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चेक करें जी, 4, 4.5, 500 बंदे की सीटिंग हमने अरेंज की हुई है। लंगर में क्या है जो काफ़ी देर से आप लोग सोच रहे हैं, वैसे जो मोमिन हजरात हैं उनको आइडिया तो हो चुका होगा यहाँ पे कौन सा लंगर है जो लंगरों का सरदार है। ठीक है, ये पानी की बोतलें सारी ठंडी यख, हाय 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 हाय, यख ठंडी गिलास आ गए, इसमें भी पानी की बोतलें हैं और आगे शरबत भी बना हुआ है। अभी मैं आपको लंगर दिखाता हूँ जो रेडी पड़ा हुआ है, जिसके लिए शायद भी बहुत उतावला हुआ था। अभी एक मसला ये है कि मैंने कल डोगर साहब को, हैदर को, शहरी को, मूसा को, जंगीर को, सबको कहा था कि मुझे इजाज़त दे दो। मैं इंस्टाग्राम के अंदर एक जो है ना ग्रुप है मेरा, जो मेरा बना हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप टाइप बना हुआ है, उसमें एक मैसेज छोड़ दूं कि कल शोरूम पे आ जाना लंगर करने, मुझे इजाज़त दे दो कि मैं अनाउंस कर सकूं। लेकिन इन्होंने मुझे भाईजान बिल्कुल सख्ती से मना कर दिया कि अनाउंस भाई मुहर्रम हराम में तो तन भी पता बट साहब मामलात कुछ मामलात कैसे ने, तो इससे अच्छा है कि बदमजगी ना हो। हाँ, अनाउंस ना करो। हाँ। डोगर ने मना कर दिया, शहरी ने मना कर दिया, हैदर ने मना कर दिया, इसलिए मैं मना हो गया। अब हमने करना क्या है, हमारे पास कम से कम 1000-1200 के बंदे की जो है ना वो खाने की मतलब कैपेसिटी है। ठीक है, अब हमने बाहर से बंदे इकट्ठे करने हैं, दूर पे खड़े होके उनको लेके आना है, बिठाना है मौला के दस्तरखान पे, लंगर करवाना है, फिर हमारी ड्यूटी फुलफिल हो। ये भाईजान यहाँ पर जामे शीरी का बंदोबस्त किया हुआ है, ये चीनी चुनी आ गई। ठीक है, शरबत भी अभी ठंडा यख बनेगा। खोलो भाईजान, बिस्मिल्लाह करो। ओ है आजा जी, पालक गोश्त, मटन, ओए मटन है कि चिकन है? चिकन है। कितने गया? हाँ जी, तुम्हें मटन क्या थी? 700 बंदों के लिए मटन, पूरी कुर्बानी के बकरे लग जाने थे, वो मुझे वापस जिंदा करने पड़े थे। अच्छा जी, ड्रम स्टिक्स है और साथ पालक है, दूध शुद्ध डाल के, बहुत ही मजेदार किस्म की। ठीक है, 1, 2, 3, 4 पालक है ना, और चावल कितने हैं? 5 चावल है। ठीक है, ये जबरदस्त, 1, 2, 3, 4, 5 चावल हैं और 4 पालक है। ठीक है, अभी बिस्मिल्लाह करते हैं और जो है ना वो बिठाना शुरू करते हैं आवाम को। बिस्मिल्लाह करो चाचू, बैठो बैठो बैठो, बिस्मिल्लाह करो अपना। यार हो यार, बाहर हो, ड्यूटियां लगो उन्हें, बंदे लेके आओ। गुजर साहब अगे हो, बोल रहा बाहरों बंदे लेके आओ, बिठाओ, खाना शाना खवाना स्टार्ट करो। अच्छा जी, पता नहीं मैं इन लोगों से मशवरा मांगता क्यों, जब मैं अपनी मर्जी करता हूँ ना मैं सही रहता हूँ, फुरफुर रहता हूँ। इनसे मशवरा मांगा, इन्होंने लेंदे सट्टे कहता नहीं लाना स्टेटस, राशोदा पाइएगा। ठीक है, अब देख लो इतना लंगर बनाया हुआ है, अब मैं कहाँ से आवाम लेके आऊँ? आवाम को ख्वाब थोड़ी आएगा कि मैं सिन्हा मोटर खड़ा हूँ। ठीक है, हैदर इधर आ। अब मैंने हैदर को खुद को जो है ना वो एक सलाह देने लगा हूँ, दूर पे खड़े होना है, ये पकड़ के लंगरे हुसैनी एरो दिस साइड, शायद कोई ट्रैफिक ना ब्लॉक हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? तो ठीक है, चलो ऐसे खड़े हो जाओ। शायद तू ऊपर ना किसी को नजर आएगा। थोड़ा सा आगे आओ ना, रोड पे आओ, रोड पे आओ थोड़ा सा। साड़ी मोटरसाइकिल झूठे सारा कुछ तू है। अल्लाह शर्म मजाक करो तुम इंसान। चलो तेरी बारी तो तू शाम तक खड़ा होना। हाँ जी, सही कहते हो। रजब भाई मैंने तस्वीर बनाई है। पूरी प्लेट लंगर दिखा, दुआ कर, उस तो बाद तस्वीर भी, वीडियो भी, हर शय ओके सारे ठीक है। चलो खाओ शाबाश। मैं सड़क तो बंदे चुक चुक के लिए आ रहा हूँ, वो लंगर कराना से यकीन कर लो। चल खा खाना खा और सुना चिट्टे। ठीक है, तो ये ठीक है, बिस्मिल्लाह करो, बैठ जाओ लेके आओ यार वाजिद भाई, हरी अप वो गिरा में ध्यान से। चम्मच भी आओ। आगे ले जाओ। बिस्मिल्लाह, ये लो। आप मारो आप जिंदाबाद। पिक्चर वीडियो लेनी है ना, प्लेट खत्म करो भैया। जिसने प्लेट खत्म ना की मैं ब्लॉग से भी क्लिप कटवा दूंगा, उसका ब्लॉग से क्लिप कटवा दूंगा, प्लेट खत्म ना की। हरियम
बिस्मिल्लाह पढ़ के पूरी प्लेट खत्म करनी शाबाश। चम्मच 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 आगे आने दे क्या चिट्टा नहीं होगा मांगेगा मांगेगा ओए अच्छा जी, अभी सीन ऐसे है कि लंगर ज़्यादा है, आवाम कम है। फिर आपको पता है एट द एंड आपके भाई को कोई ना कोई जो है ना वो कारस्तानी करनी पड़ती है। मैंने शादी को भेजा है, मैं कहा जाओ मेरे बाशिंदे लेके आओ, वो खाना खाएंगे, दुआएं देंगे। हमने अब लंगर तो तकसीम करना ही है ना। शादी 15-20 मिनट उनको लेके आ रहा है, फिर मिलते हैं आपको। इधर है, हेलो हेलो उधर शादी वाले शादी में भेजी, मैं कहा लेके आ तो चेक कर यार। एक मिनट मोटे साइड पे यार, एक मिनट यार, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जिंदाबाद। गैंग आ गया, मेरा गैंग आ गया, मेरा गैंग आ गया। शैफी पूरा डाला भर के लैंड है। आजा आजा थल्ले आ, अपना पास थल्ले आ फटाफट कर पहुंचो अंदर। बोलो चाहिए बिठा इनको, बिठा फटाफट। बाकी सब किधर है? बाकी सब बाकी किथे ये गेंडिया बाकी सारे लेके आ रहे हैं। टोटल 50-100 तो होगा मेरा ख्याल है ना। चलो आओ, बैठो बैठो, बिठा सबको, बिठा खाना खिला, अंदर ले जाओ सबको, सबको अंदर ले जाओ, सबको अंदर ले बैठो आराम लाइन बना, कुछ जगीर आगे लाके लाइन बनवा। यार लाइन खुली करके बैठ जाओ आराम से, लाइन खुली कर, बड़ी जगह है। ये बच्चों की प्लेटें हैं, तो चावल थोड़े हैं, बीबियों की अलग भेज रहे हो, वो जरा भारी भारी होगी। हाँ ये दबाग क्या हो चम्मच आंटियाँ दे अभी बच्चे चमचा ले आया, चमचा ले उधर आंटियों दे और लेके कपड़े कितने मैं पता कितों आए जी बेंचो पहुंचो पहुंचो खाना खा ले, खाना खा ले, बैठो बैठो खाना खाओ, बैठ जाओ मुझसे करके रख। क्या हाल है? अल्लाह बैठे लंगर करें।
लेना किसी हाकिम का दोबारा। चाचा चले खाना खा। खाना खा गड्डी साइड ला, गड्डी साइड ला, गड्डी साइड ला। एक मिनट भाई, गड्डी साइड ला, गड्डी साइड ला। मैं पुत्र हूं, खाना खा। चाचा पालक का पालक चावल क्या करना? एक कुर्सी मेरे मुंह में, एक कुर्सी मेरे मुंह में। मैं तो खाना खा गया। दादा खाना खा के आया, खैर में जाओ। खाना खा ले भैया, जा गाड़ी साइड पे लगा। लाइक करो, फॉलो करो, सब्सक्राइब करो। जा खाना खाना यार, बह के मैं कब से कह रहा मेरी खाना रख जा। मैं भी नहीं चाचूस के पता नहीं मुंह क्यों बिगड़े हुए। मेरा ख्याल गर्मी बहुत है इसलिए चाचूस गर्मी में जो है ना वो अच्छे से हंस के मिल नहीं रहे। आजा भाई, आजा इधर, इधर इधर। खाना खा ले, खाना खा ले। IDC आजा। बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है। चाचूस बहुत गुस्से में है, स्पेशली जो रक्षे वाले चाचूस है ना। गर्मी बढ़िया, बेचारे क्या कर रहे हैं, ऐसे गुस्से से देख रहे हैं मुझे, अभी मारेंगे जैसे। हालांकि मैं खाना खाने का तैयार हूँ। सब क्या फट खड़ा हो, अंदर से तो आया हूं, उनको फट खड़ा दे के आया हूं। खड़ा हो, खेती कर। तेरी चमड़ी बड़ी चिट्टी है, जो कर उठे हाथ रख। ये लो। अबे तूने कैमरा ऐसे हिलाना नहीं है, पूरे 15 मिनट ऐसे खड़ा हो। डन हो गया। यार 1 मिनट, लोगों की तरह वो अंदर जरा चिल कर रहा है भाई, यूं नहीं तो मैं नहीं ऐसे जाके काम करूंगा। और उसको भी साजन ले दोपहर की तरह अंदर हाल दे रहा। AC चला के अंदर बैठा है। चलो ठीक है, मौला आप ही पूछ। शादी भाई चाचू आओ ना, चाचू आओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। हाँ आ जाओ। आजकल मेरे खिलाफ एक यजीदी फौज है। हाँ, वाह आजकल वाह। मेरे खिलाफ एक यजीदी फौज है, और फौज भी ऐसी कि किनके पास जनाबे हुर भी नहीं। हाय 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 हाय, वाह, जियो जियो जियो। आजकल मेरे खिलाफ एक यजीदी फौज है, और फौज भी ऐसी कि जिनके पास जनाबे हुर भी नहीं। वाह वाह, जियो। बनसी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चाचू आया मेरा दोस्त, आ जाओ। और मेरा ये मुंशिया, मेरा मुंशिया, मुंशी सुना। आइयो बिस्मिल्लाह। ओए यार भाई, ये मौला नहीं पता क्या भाई कैसे हो, ठीक हो? चल भाग जा, भाग जा, भाग जा। जा छाँव में, जा छाँव में जाके, बड़ा काला है भैया। अच्छा जी, शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा बहुत आसरा हो गया। दूसरी देख स्टार्ट हो गई है, वरना मैं घबरा गया था कि शायद लंगर जाया ना हो जाए। लंगर हुसैनी है, ये जाया नहीं होता। आहो शादी साहब डोगर कितने हुए? भाईजान अंदर आओ। हाँ मेरी जान की पकड़, गिराना नहीं है। ये ले, ओके, ये दे, ये भी ले ले। चल पहुँच, बैठ बैठ जा, बैठ जा। आ जरा ये जरा चेक करो, काम चेक कर लो इसके। जाना नहीं, शुक्रान नहीं जाना। कहो कहो, कितने हुए? कहाँ है? यहाँ नहीं है, वहाँ होगा, फिर अंदर वाले में होगा। नहीं है इधर, वहाँ होगा अंदर। भाई ये करना उसका बड़ा था, ये टोपी उसकी पड़ेगी। हाँ आ गया, अभी इधर बाइक खड़ा हुआ। ठीक करता था बोलो। कहाँ गए, कहाँ गए? देखो, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ले आओ, ले आओ, ले आओ। हाँ हाँ, वो आ रही है, आ रही है, आ जाओ आप। वो बैठे, वो बैठे। ओ ये यहाँ कैसे आया है? शैतान ही, वो अंदर AC चला के बैठा है, रील बनवाएगा, इंस्टाग्राम चलाएगा। कल का बड़ा काम किया है। लो आओ जरा, आओ जरा इसके पास। बच्चों के साथ AC में बैठा है, बच्चे बाहर आ गए हैं। करो ना मैं वो आया। उधर बाहर आ, बाहर खड़ा हो, तू पे खड़ा हुआ। ਇਹਨੇ ਕੰਮ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। आओ अगर जानते हैं ना बच्चियों को लंगर के नाम 5-5 रुपया मिल जाए, ठीक है ना? एक मिनट मैं यार यहाँ मेरी गल सुनो, असलन गल होगी। मैं 5-5 हज़ार देने अज डोगर देने बनते ने। आज डोगर देने
ਤੁਹਾਡਾ ਜੈਸ ਕੈਸ਼ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਗਮੀ ਦੇ ਦਿਨ ਨੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਮੋਲਾ ਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਨਾ ਭਾਈ ਮਾਨ ਭਾਈ ਭੱਜ ਗਿਆ भाई खुदा का वास्ता पर्चा ना करा देना ट्रैफिक ना बंद करो यार के करो खाना खाना थले आइयो वरना ट्रैफिक ब्लॉक ना करो तो नवी एफआईआर करा दो मेरे पे ओके जी शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो स्पीड है वो रिदम में आ गई है तीसरी देग अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो चुकी है और अब बारी आ गई है हमारे लंगर की हाँ भाई थक गया हेलो पोस्टी ओ हैदर भाई थक गए और देखो पोछ ओ देखो पोछ मौला ने इसी चीज का अजर देना भाई ये देखना बैठे में वेले जिन्होंने कुछ नहीं करना ओ वेख सिर्फ झूठे फोन बस सिर्फ फोन हाँ अच्छा तो ऐसे क्यों नहीं आया शादी भाई का गरम हॉट आएगा नहीं वो क्या थाई और लेग चाहिए लेगा ना लेग ही डलवाया उसने थाई और लेग चाहिए सिर्फ थाई लेग शुरू करो बिस्मिल्लाह करो इधर हेलो क्या चम्मच रबी भाई तू सालन डालने वाला चम्मच लेने गया था फिर तेन कुछ कहूंगा फिर तू वेला उसने मुझे ना क्या कि भैया क्या है मैं ढूंढ रहा हूँ लड़का बाहर खड़ा है उसके कपड़े खोली ए डोगर साहब का की करना है ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਆਗੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਸਾਨ ਕਰਤਾ ਇੱਥੇ ਲੱਤ ਲੱਤ ਰੱਖ ਬੈਠਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਰੀਲਾ ਬਣਾ ਰਹਾ ਸੀ ਬੈਠਾ ਇੱਕ ਟਕੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ कोई बात नहीं ये भी इबादत है हैं ये भी इबादत है बैठना रील बनाई है उसने उसके फरमान है उसने जारी किया है इबादत है गुड ब्रो मेरे को पूछा मेरी उंगल से की हुआ पूछा भाई ऑफ कैमरा ਪੁੱਛੇ ਤੈਨੂੰ ਬਣਾ ਲੈ ਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੇਰੇ ਕੋ ਹੈ ਕੈਮਰੇ 'ਚ ਪੁੱਛ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਯਾਰ बनावटी काम नहीं ਹੁੰਦੇ ਸਿੱਧੀ ਕਰਕੇ सही कह रहे आंदे सब ना पहले तेरे पूछा भाई पूछा आप सुनाए हाँ ऑल गुड पैसे पूसे लेने हैं? क्योंकि आपको तो एक बस चीज है और कुछ है ही नहीं 9 दिन से आप गायब हैं, आपको पता है इस चीज को भाई लगा रहा हूँ पैसे फिर भी हैं हर जगह पैसे लगा रहा हूँ खाना खा लिया हाँ भाई हाउ इट वेरी नाइस पक्की बात है चलो शुक्र अल्लाह ओके जी शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दिस इज टू इन्फॉर्म यू कि हमारी 2 देगें जो है वो बढ़ गई थी आज अल्हम्दुलिल्लाह लंगर कभी कम नहीं हुआ बढ़ ही जाता है मैंने इनसे मशवरा लिया भी था रात को कि एक मैं स्टोरी या एक इंस्टाग्राम के ग्रुप के अंदर मैसेज छोड़ देता हूँ ऑडियंस हमारी आ जाएगी लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी लेकिन चांद चेक करो 7 मुहर्रम का चांद है और अब ये 10वीं मुहर्रम आपको लाल नजर आएगा लाल इन्होंने मेरी बात नहीं सुनी इन्होंने कहा नहीं जी तेरी सिक्योरिटी है सानू पहले कंसर्न है उस तो बाद कोई और शायद रश नहीं पाना अनाउंस नहीं करना कितने जा रहे हैं तो जो 4 देखें थी 2 से 2.5 पौने 3 डिस्ट्रीब्यूट हुई बाकी 1.5 जो रह गई थी वो इमाम बार का भिजवाती है न्याज बेग डोगर के पास वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर देगा दोस्त यार सारे मेरे जा चुके हैं टाइम हो गया है जी रात के 9:30 ऑलमोस्ट 9:45 हो रहे हैं ठीक है सारे जा चुके हैं मजालिस वगैरह पे मैं ज़रा 2-4 गाड़ियों की बातचीत चल रही थी आई हुई थी पार्टियाँ आई हुई थी वहाँ बिजी था अभी व्लॉग को एंड करूँगा कल से अब 8 मुहर्रम 8, 9, 10 3 दिन रह गए हैं ड्यूटियों के उसके बाद फिर अपनी अपनी लाइफ में मसरूफ़ हो जाएंगे इंटरटेनमेंट शुगल मुगल सब तो गमे हुसैन फिर आंखों से ओझल हो जाएगा ऐसे ही है दुनियादारी है साल बाद हाय मौला माफ़ी दो बस गुनाह दी माफ़ी दे दो छोटी सी एक काविश जो हर मुहर्रम के मुहर्रम करते हैं कोशिश करते हैं उसको हर साल बढ़ाएं उसको अपने बारगाह में जो है ना वो कबूल मंजूर फरमा लें डेट्स इट और कुछ नहीं चाहिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें सी यू गाइस टुमारो इन अ न्यू ब्लॉग 8वीं मुहर्रम के ब्लॉग के साथ और कल की जो हमारी लोकेशन है वो समझ लो कि बहुत रिस्की बहुत रशी और हाईली सिक्योर्ड एरिया होगा जहाँ कल जाना है प्रॉपर सिक्योरिटी के साथ जाना पड़ेगा आपको कल मिलते हैं इंशाल्लाह अपना बहुत सारा ख्याल रखें इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखें और लंगर हुसैनी छोटा मोटा बड़ा ज़्यादा कम जितना हो अपनी इस्तात के मुताबिक करते रहें और अपने रिज़्क़ में फरहमी खुद चेक कीजिएगा बस तवक्कल रखें यकीन रखें उस बात पे अल्लाह की ज़ात कभी कमी नहीं आने देगी बहुत सारा ख्याल रखें बाय बाय टेक केयर लव यू पाकिस्तान जिंदाबाद और लब्बैक या हुसैन इसके लिए दुआ करें बड़ी शदीद दर्द हो रही है इसके साथ साथ शोल्डर में बड़ी शदीद दर्द हो रही है सिर्फ ये जैसे मेरी रजब फैमिली मुझसे लॉयल है मैं आपसे लॉयल हूँ अदरवाइज़ मैं बड़ी बेहतरीन छुट्टी करके सो सकता था मैं कहा नहीं यार सीरीज अपनी पूरी करनी है अपनी ड्यूटी मौला की जो है ना वो पूरी करनी है बस मेरा मालिक ताकत दे के रखे बाय बाय